शुक्रवार संध्या 5टा सुधा आसिब बन्या क्षयक्षति रिपोर्ट आसवा परे बसिब बैठक एने राजस्व मंत्री सुरेश पुजारी सूचना दैछंती। से कहिसंती जे सरकार 22टी जिला को 110 कोटी टंकार बन्या सहायता दैछंती। डीबीटी माध्यम लोकंक अकाउंट को सीधा टंका जीवो। बालेश्वर भद्रक जाजपुर में व्यापक क्षयक्षति होईछि। बालेश्वर को 22 कोटी 3 लाख, जाजपुर को 20 कोटी 20 लाख एवं भद्रक को 20 कोटी 12 लाख टंकार सहायता प्रदान करा जायछि। एतद व्यतीत जगतसिंहपुर को 8 कोटी 18 लाख, केन्दुझर को 6 कोटी 11 लाख, संबलपुर को 5 कोटी 56 लाख, केन्द्रापड़ा को 5 कोटी 4 लाख, मयूरभंज को 5 कोटी 2 लाख, खोर्धा को 2 कोटी 6 लाख, सुवर्णपुर को 2 कोटी 31 लाख, बौद्ध को 2 कोटी 29 लाख, बलांगीर को 1 कोटी 17 लाख, ढेंकानाल को 1 कोटी 10 लाख, बरगढ़ को 1 कोटी 5 लाख, कलाहांडी को 1 कोटी 5 लाख, नुआपड़ा को 1 कोटी 5 लाख, कंधमाल को 1 कोटी 1 लाख, कटक को 1 कोटी 1 लाख, कोरापुट को 1 कोटी 1 लाख, मालकानगिरी को 1 कोटी 1 लाख, रायगड़ा को 1 कोटी 1 लाख एवं सुंदरगढ़ को 1 कोटी 1 लाख टंका प्रदान करा जायछि। गुड़िए जिल्लारू एबे भी पानी निष्कासन होई नाही। विभिन्न नदीरू जलपतन कमी नाही। स्वाभाविक ठारू 65% अधिक वर्षा होईछि। शुक्रवार संध्या 5टा सुधा आसिब रिपोर्ट आधार रे सरकारी बैठक बसिबो। 22 जिला पाई 110 कोटी टंकार बन्या सहायता मंजूरी होईछि। डीबीटी माध्यम रे पीड़ितंक बैंक अकाउंट को सीधासलख टंका पठाजिबो। बालेश्वर भद्रक एवं जाजपुर रे सर्वाधिक बन्या क्षयक्षति होइतवार खबर सामना को आसुछि। रिपोर्ट दिनलिपि लाइव।